सो हेलो गाइस, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कैसे आप एक पीसी बिल्ड कर सकते हो गए 50,000 के अंदर। तो गाइस आप स्टार्ट कर लेते हैं। तो फिर मैंने सब कुछ अमेज़न में एडवर्ड कर रखा है, तो आप देख लेना। मैं दिखा दे रहा हूँ, बहुत अच्छा अच्छा मैंने पीसी बिल्ड कर रखा है। उसमें आप मतलब थोड़ा बहुत गेमिंग GTA 5 वगैरह वगैरह खेल सकते हो, क्योंकि उतना अच्छा तो नहीं चलेगा, बस अच्छा ठीक ठाक चलेगा। लैग नहीं होगा, ये पहले मैं बता दूँ, लैग नहीं होगा, अच्छा चल जाएगा। GTA 5 फ्री फायर सब कुछ खेल लोगे। और थोड़ा बहुत आप अभी जो स्कूल का मतलब क्लासेस हो रहा है सब कुछ आप कर पाओगे, ठीक है। उसके लिए मैं फिर अभी अमेज़न में चले जाता हूँ। तो गाइस मेरे कार्ट में सब कुछ है। मैं पहले आपको मेरा मदरबोर्ड दिखा देता हूँ। तो गाइस ये मैं हमारा मदरबोर्ड, अरे मेरा रैम खुल गया। अरे भाई मेरा पहले अरे भाई क्या है भाई, क्या हो रहा है मेरे साथ अभी? क्या है यार भाई, क्या होता है सब कुछ? ठीक है भाई, मैंने यहाँ पे मदरबोर्ड खुल गया है। हमारा मदरबोर्ड यहाँ पे मैंने यूज़ किया है MSI की तरफ से H410M Pro VH माइक्रो एटिक्स मदरबोर्ड। तो यहाँ पर जो ये सपोर्ट करता है 10 जेन इंटेल कोर को सपोर्ट करता है, बहुत अच्छा मदरबोर्ड है। यहाँ पर LGA का 1200 सॉकेट है, DDR4 का रैम भी सपोर्ट करता है, USB 3.2 है यहाँ पर, ठीक है। बहुत सारे पोर्ट्स भी है यहाँ पर, लैन पोर्ट है, VGA पोर्ट है, HDMI पोर्ट है, बहुत से USB, दो USB भी है यहाँ पर। आप मतलब कीबोर्ड और माउस दोनों को आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो, ठीक है। वैट तो ठीक है गाइस, अभी नेक्स्ट में जाते हैं। अभी हमारा नेक्स्ट है हमारा प्रोसेसर। बहुत ही मतलब बहुत अच्छा प्रोसेसर, तो ठीक है, बहुत अच्छा प्रोसेसर है। तो यहाँ पर हमारा प्रोसेसर है इंटेल की तरफ से कोर i5 10th जनरेशन डेस्कटॉप प्रोसेसर से। बहुत अच्छा प्रोसेसर है। इसमें आपको देख पाओगे इंटेल की तरफ से कोर i5 प्रोसेसर बहुत लो प्राइस में है, 19,000 के प्राइस पे है। ज़्यादा है भी नहीं, 2 पीस है यहाँ पर, आप देख पा रहे हो कि बहुत अच्छा अच्छा प्रोसेसर है, इसलिए सब लोग खरीद लेते हैं, तो फिर ज़्यादा नहीं रहता। आप देख पाओगे 12 एम का कैचे है और 4.3 गर्ज का है। कोर i5 10 400F प्रोसेसर है, ठीक है गाइस। अभी हमारा नेक्स्ट प्रोडक्ट में जा रहे हैं। प्रोडक्ट क्या भाई, मतलब चीज़ में जा रहे हैं, वो है हमारा कैबिनेट में देख लो आप लोग। फिर से पॉज करूँ क्या भाई, मेरे साथ ही होता है, मेरे से क्या करूँगा। ये बड़ा हमने कैबिनेट यूज़ करा है एंट स्पोर्ट्स की तरफ से IS511 MT मिड टावर मेश कैबिनेट, गेम कैबिनेट है। यहाँ पर सपोर्ट करता है E ATX ATX माइक्रो ATX मिनी ITX मदरबोर्ड, ठीक है। इसमें यहाँ पर एक स्लाइडिंग टेम्पर्ड ग्लास भी है साइड पैनल में। और ये से बहुत अच्छा मुझे एक चीज़ लगी 4,670 रुपये में। ये बहुत अच्छा चीज़ दे दी रही है कि देख पाओगे कि सामने 3 फैन और पीछे एक फैन भी पहले से ही लगा है। ये मुझे बहुत अच्छा चीज़ लगा, क्योंकि इतने कम प्राइस में, इतने बजट रेंज में इतना अच्छा कैबिनेट मिलना बहुत ही मतलब टफ है। तो इसमें ये आप ले सकते हैं, बहुत अच्छा है। इसके नेक्स्ट चीज़ में हम चल जाते हैं, वो है हमारा, देखते हैं क्या करेंगे, रैम स्टिक, ठीक है। यहाँ पर जो हमारा रैम स्टिक है मैंने यहाँ पे यूज़ करा है XPG Adata GameX 3D30 DDR4 8 GB का एक स्टैक है, रिंग एक स्टिक है, रैम स्टिक है एक, और जो 8 GB का है, बहुत ही अच्छा रैम स्टिक है। और इसका जो स्पीड है 3200 MHz, ठीक है। आप जल्दी से खरीद लो, क्योंकि एक पीस बचा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। अभी नेक्स्ट चीज़ में जाते हैं, वो है हमारा मॉनिटर, लास्ट है, इसको आप जल्दी से दिखा देता हूँ। देख पाएंगे जो मैंने यहाँ पर मॉनिटर यूज़ करा है वो है जेब्राउस की तरफ से 24 इंच का LED मॉनिटर विद फुल HD डिस्प्ले। तो यहाँ पर HDMI पोर्ट और VGA पोर्ट भी है, और जो मदरबोर्ड है उसके साथ ये बहुत इसका पोर्ट और मदरबोर्ड का पोर्ट मिलता है, तो इसलिए बहुत अच्छा है, मतलब मॉनिटर है। आप अच्छे से, इसमें बहुत बड़ा मॉनिटर भी है, आप यहाँ पर सब कुछ कर सकते हो भाई। मैं एक बात बता दूँ भाई, यूट्यूब देखो तो भाई मज़ा आ जाएगा, इतना बड़ा भाई
मूवी देखोगे तो भाई बहुत तुमको तो बहुत मज़ा आ जाने वाला है। ठीक है, ये है तो गाइस, यही है आज के लिए। ठीक है, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना भाई। आपके लिए इतना मतलब कुछ कुछ करना पड़ा है मुझे, कुछ कुछ करना पड़ा है देखने के लिए, आपको दिखाने के लिए सिर्फ इतना कुछ कुछ करना पड़ा है। तो गाइस प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना। गाइस गुड बाय।